नमस्कार दोस्तों, परीक्षा किंगडम यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग चर्चा करते हैं इलाहाबाद जो आरआरबी है उसमें लेवल 5 और लेवल 2 में जो कट ऑफ गया है उससे कितना ज़्यादा नंबर होना चाहिए तब आपके टाइपिंग में सेलेक्ट होने के चांस हैं। ठीक है, आपको पता होगा कि आपकी जो टाइपिंग है 12 अगस्त को स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, 12 अगस्त से स्टार्ट होगा, शेड्यूल्ड होगा। अब देखो किसका कब पड़ता है वो बात की बात है, लेकिन अब टाइपिंग के लिए आपके पास बहुत कम समय है। ठीक है, दूसरी चीज़, जो पहली बार टाइपिंग कर रहे हैं या सीख रहे होंगे वो अब कवर नहीं कर पाएंगे जो पहले से टाइपिंग किए होंगे। और इसमें टाइपिंग क्या होता है, काफ़ी टफ टाइपिंग है क्योंकि इसमें बैक स्पेस अलाउड नहीं है। हालांकि स्पीड भले ही कम हो, एरर भी कम है, फिर भी आप टाइपिंग में इतना जल्दी पास नहीं हो सकते अगर पहले से प्रैक्टिस नहीं है। ठीक है, बात करते हैं कट ऑफ की। तो पहले एक बार कट ऑफ देख लेते हैं। आप सब लोगों ने अपने रिजल्ट देख लिए होंगे, सारे आरआरबी के रिजल्ट आ गए हैं और कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई गया है। जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ था, कुछ आरआरबी का कट ऑफ मिलता जुलता था कट ऑफ मैंने जो कट ऑफ बनाया था, लेकिन काफ़ी आरआरबी का कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा गया है। ठीक है, तो कंपटीशन ज़्यादा है और ख़ासकर जो हाई कट ऑफ जोन के हैं जैसे रांची हुआ, इलाहाबाद है ना, इन सारे आरआरबी के कट ऑफ काफ़ी हाई हैं। तो अब देखते हैं। देखो ये लेवल 5 में आपका अनरिजर्व का 82.68908। अब देखो इतना 82 प्लस नंबर गया है। ठीक है, और 82 नंबर आपका जनरल का गया है, तो आप समझ सकते हो कि कट ऑफ कितना ज़्यादा अभी जो फाइनल लिस्ट लगेगी उसमें बढ़ने वाला है। कम से कम 90 प्लस से 90 मिनिमम है नंबर, 90 से ऊपर होगा तभी कुछ चांस है। ठीक है, टाइपिंग भी करोगे आप, सक्सेसफुली टाइप कर ले जाओगे। टाइपिंग वाली पोस्ट में भी 4-5 नंबर कम से कम बढ़ेगा। ठीक है, 4-5 नंबर इसमें आप ऐड करोगे टाइपिंग पोस्ट में, ये मिनिमम है। इससे ज़्यादा भी हो सकता है कि 8-10 नंबर ऐड करके रिजल्ट बने। ठीक है, क्योंकि अभी 8 गुना पास किए गए हैं। एससी में आपका 71 नंबर है। एससी वालों के अगर किसी बंदे के एससी कैटेगरी में 80 नंबर आ रहे हैं लेवल 5 में आरआरबी इलाहाबाद से, तो वो सेफ हो सकता है अगर उसने टाइपिंग अच्छे से कर ली है। ठीक है, क्योंकि 8-9 नंबर अगर ज़्यादा हैं आपके जो रिज़ल्ट आया है उसमें से, तब आपका चांस बन सकता है। वो भी अगर टाइपिंग आपके मतलब आप टाइपिंग में पास हो जाओ। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है क्योंकि टाइपिंग में बहुत सारे लोग फेल होने वाले हैं। एसटी में आपका 67 गया है, ओबीसी में 81, और देखो अनरिजर्व में और ओबीसी में सिर्फ 1-1.5 नंबर का फ़र्क है बस। तो आप समझ सकते हो कि कट ऑफ कितना हाई है। ईडब्ल्यूएस में भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ऑलमोस्ट 79 गया, 1-2 नंबर का फ़र्क है सिर्फ। ठीक है, तो ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल ये लगभग ऑलमोस्ट सेम है, 1-2 नंबर का फ़र्क है। तो जिन लोगों के 90 के ऊपर नंबर होंगे, चाहे वो ईडब्ल्यूएस हो या फिर ओबीसी हो या अनरिजर्व हो, 90 प्लस वालों का ही सिलेक्शन होने वाला है आरआरबी इलाहाबाद में लेवल 5 में। इससे नीचे रिजल्ट का आप सोच भी नहीं सकते हैं। ठीक है, हो सकता है कि कुछ पोस्ट में 85 ओबीसी चला जाए, 85 या 86, बस मुझे नहीं लगता है कि 90 के नीचे कोई भी कट ऑफ जाने वाला है। ठीक है, और यही हाल आपका लेवल 2 में भी है, देख सकते हो आप। लेवल 2 में भी थोड़ा सा कट ऑफ कम गया है लेवल 5 के कंपेयर में। यूआर का 81 गया है, एससी का 70 है, एसटी का 64 नंबर है, ओबीसी का 77.33 करके है और ईडब्ल्यूएस का 76 है। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा कम नहीं है, 1-2 नंबर का मार्जिन है। तो अब देखो दोनों टाइपिंग पोस्ट है, दोनों में 8 गुना कैंडिडेट बुलाए गए हैं। तो 8 गुना कैंडिडेट बुलाए गए हैं तब ये कट ऑफ है, मतलब अभी 7 गुना आपके बाहर हो जाएंगे। ठीक है, उसमें से बहुत सारे लोग टाइपिंग में फेल हो सकते हैं, वही बात मैं मान रहा हूँ, लेकिन फिर भी जो कट ऑफ है वो 5 नंबर तो मिनिमम बढ़ेगा इसमें। ठीक है, ये मिनिमम है, हो सकता है कि 8-10 नंबर बढ़ जाए। ठीक है, कुछ कहा नहीं जा सकता है। वो तो कहो कि स्टेशन मास्टर और गुड्स गार्ड की काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, तो वो जिनके नंबर अच्छे खासे आ रखे हैं वो उन पोस्ट को ऑब्जर्व कर लेंगे। तो हो सकता है कि यहाँ लेवल पे टाइपिंग में कट ऑफ कम बढ़े। ठीक है,
लेकिन फिर भी 4-5 नंबर मिनिमम ये लेके चलना चाहिए आपको। अगर इतना है तो आप टाइपिंग में जाइएगा। और जिन लोगों का अभी तक टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं किया है और उनके नंबर भी कट ऑफ के 1-2 नंबर इधर उधर है, तो आपका जॉब बिल्कुल नहीं लगने वाला है, ठीक है। पहली बात तो आप टाइपिंग में नहीं पास होगे। दूसरी चीज़ ये है कि जो टाइपिंग पोस्ट से और जो फाइनल मेरिट बनेगी ना, उसमें काफ़ी मार्जिन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप अपना ग्रुप डी अगर भरे हैं तो उसमें आप जा सकते हो। अभी ग्रुप डी में अभी लगभग कह सकते हो 1 महीना है, ठीक है। तो उसमें अभी आप अपना फोकस कर सकते हो। जो एनटीपीसी में आपने गलती करी है, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि जब मैं कट ऑफ का वीडियो डाल रहा था तो बहुत सारे बोल रहे थे कि आप अटेम्प्ट बता रहे हो। इतने लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं। अब आप देख लीजिएगा कि ये रिजल्ट आया है, टाइपिंग पोस्ट का ही अटेम्प्ट आ गया है। अभी फाइनल रिजल्ट नहीं बना है। फाइनल रिजल्ट कितना जाएगा ना, ये जब आप आएगा तब आप देखोगे तो सारा रिजल्ट 90 के ऊपर दिखाई देगा आपको, ठीक है। मैं जनरल की बात कर रहा हूँ। जनरल कैटेगरी में 90 से नीचे कोई कट ऑफ नहीं जाने वाला, ठीक। तो आई होप आप समझ रहे होंगे। 12 अगस्त को आपका टाइपिंग टेस्ट है। अगर जिन लोगों की टाइपिंग अच्छी है और जिनका मार्जिन अच्छा खासा है, 3-4 नंबर भी है, तो वो लोग भी टाइपिंग देने अवश्य जाएं, क्योंकि उनके पास अगर कोई जॉब नहीं है तो आप टाइपिंग दे लो। काश हो सकता है ऐसा हो जाए कि टाइपिंग कट ऑफ 1-2 नंबर ही बढ़े, क्योंकि बहुत सारे लोग फेल हो जाएंगे। हायर कट ऑफ वाले तो टाइपिंग देने ही नहीं जाएंगे, क्योंकि उनको श्योरिटी है कि वो नॉन टाइपिंग पोस्ट में ग्रैब कर लेंगे जॉब, ठीक है। तो जो लोग लो कट ऑफ जोन में, जैसे जिन लोगों के लो आए हैं नंबर, जो सिर्फ 3-4 नंबर ज़्यादा है टाइपिंग से, तो वो लोग टाइपिंग देने ज़रूर जाए, क्योंकि टाइपिंग देने से आपका कुछ चला नहीं जाएगा, ठीक है। टाइपिंग अगर आपने कर रखी है और रिदम बनाना है तो अभी टाइम है, 12 तारीख में अभी, ठीक है। 20-25 दिन का टाइम है, तो एक तरीके से आप अभी दे सकते हो, ठीक है। बाकी जिन लोगों के नंबर इसमें काफ़ी कम है या जो लोग इसी कट ऑफ में नहीं आए हैं, जैसे बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि हो सकता है टाइपिंग कट ऑफ ज़्यादा चली गई हो तो नॉन टाइपिंग में कुछ चांस बन जाए। ये कभी नहीं हो सकता। टाइपिंग कट ऑफ में आपके 8 गुना पास है तब आपका रिजल्ट नहीं बना है, तो नॉन टाइपिंग में कहाँ बन पाएगा। उसमें तो सीधा 1:1 में लेना होगा उनको, ठीक है। तो आई होप आप ये चीज़ समझ रहे होंगे कि कट ऑफ हर जोन का, तो चेन्नई जैसे जोन का कट ऑफ अगर आपने चेन्नई में भरे होते तो आप सेलेक्ट हो सकते थे। अब आपको ये चीज़ सोचनी है कि कौन सा आरआरबी हमारे लिए बेहतर रहेगा। बहुत सारे लोगों ने अच्छे ये जो डेंजर जोन के आरआरबी हैं, बहुत सारे मेरे फ्रेंड हैं जो झारखंड से, रांची से भर रखे हैं, ठीक है। तो रांची में कट ऑफ काफ़ी हाई चला गया, तो वो अभी टाइपिंग में ही फेल हो गए हैं, ठीक है। तो आई होप आपको अब क्या करना है आगे आप समझदार होगे। देखो टाइपिंग में अगर आपका पहले से ग्रिप रिदम बना हुआ है तभी आप टाइपिंग में पास हो सकते हैं, नई तरीके से आप टाइपिंग में पास नहीं हो सकते, ठीक है। और बाकी अगर आपके मार्क्स जो ये कट ऑफ आया इससे 8-10 नंबर प्लस में है, ठीक है, 8-10 नंबर अगर आपके प्लस में है तभी आपको कोई जॉब मिल सकती है। इस सारे लेवल में 2, 3, 4, 5, 6 में जिनमें भी आपका रिजल्ट बना है, 8-10 नंबर अगर आपका इसमें डिफरेंस है, कट ऑफ से आगे लीड में हो, तभी आपका जॉब लगने वाला है। अदरवाइज अगर आप 1-2 नंबर में है और आपने अगर टाइपिंग कर रखी है तो आप टाइपिंग देने जाओ, ज़रूर जाओ, हो सकता है चांस कहीं बन जाए, लेकिन बहुत कम चांस है इस चीज़ के। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों मिलते हैं अपने अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, चैनल को शेयर करते रहिए। जय हिंद।